सामने से आ रही है 47 अप रहमान बाबा एक्सप्रेस, जो आज इसको लीड कर रहे हैं सैयद मदर शाह साहब, मुल्तान के सीनियर ड्राइवर, जो इसको लीड करेंगे मुल्तान तक। और डाउन साइड से 34 डाउन पाक बिजनेस एक्सप्रेस का डिपार्चर होने लगा है। मुल्तान के सीनियर ड्राइवर सैयद मदर शाह साहब, जिनको आज हम मिलने के लिए आए हैं रेंजर खान रेलवे स्टेशन पे, जो मेरा होम सिटी है।